हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शौकत और आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक होम्योपैथी दवाई जो कि स्नोर यानी सोने के टाइम में जो नेशनल वॉइस होता है, कराटे जिसे बोलते हैं हिंदी में, उसके लिए इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। कई आदमी का है या औरत का, जो लोग को रात में सोने का टाइम में बहुत स्नोरिंग होते हैं, नाक से आवाज़ निकालते हैं, दूसरों को बहुत ही तकलीफ होते हैं। इसके लिए होम्योपैथी में एक दवाई है स्नोरिन। ये REPL डॉक्टर एडवाइस नंबर 111। अब इसका कॉम्पोजिशन देखते हैं, इसमें क्या क्या मिला हुआ है। इसमें लेमनामाइनर मादर, पाल्सेटिला मादर, ओपियम 30, ये तीनों दवाई मिला हुआ है। ये लेमनामाइनर, पाल्सेटिला और ओपियम, ये तीनों ही होम्योपैथी दवाई है। अब इसका डोज क्या है? ये 15 से 20 बूंद 1/4 कप वाटर के साथ 2 टाइम्स डेली लेना है। और ये दवाई खाने का पहले अच्छी तरह से शेक कर लेना, झका लेना है। और फ्रेंड्स, आप अगर इसके बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो इसका वेबसाइट का एड्रेस भी दिया हुआ है www.replpharma.com। आप यहाँ पर भी लॉगिन करके देख सकते हैं। तो आप इसका इंडिकेशन में लिखा हुआ है snoring, noisy breathing during sleep, poor night sleep, sleeplessness during the day at work और while driving and fatigue। ये नींद का समय, रात में खर्राटे आना और फिर बार बार नींद टूट जाना, दिन में काम के वक्त नींद आना, ये सारी प्रॉब्लम्स होते हैं जब नींद ठीक तरह से नहीं होता है और यह रेस्पिरेटरी सिस्टम में कोई ब्लॉक रहते हैं। और इस सारी प्रॉब्लम को देखते हुए यह दवाई बनाया गया है और इसका MRP है 154 रुपीज़ और इसका 5 ईयर्स एक्सपायरी डेट है। तो ओके फ्रेंड्स, जिसको भी स्नोरिंग का प्रॉब्लम है और स्नोरिंग के वजह से रात में नींद टूट जाते हैं, रात में सोते वक्त सांस फूल जाते हैं, सांस बंद हो जाते हैं, इसके लिए दिन में तकलीफ़ होते हैं, रात में नींद ठीक तरह से नहीं होता है, बार बार नींद टूट जाते हैं, उसके लिए ये दवाई बहुत ही अच्छी है। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग का और भी कोई सवाल है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं आंसर देने की कोशिश करूँगा। थैंक यू।